हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आई एम अ टीचर प्रेजेंट हियर टू डिस्कस आवर न्यू चैप्टर और द न्यू रिवाइज आवर न्यू चैप्टर हल्दीस एडवेंचर। सो दिस इज द सेकेंड चैप्टर ऑफ आवर यूनिट वन। आज एज एग्जाम्स आर कमिंग, वी आर गोइंग टू रिवाइज द सेकेंड चैप्टर। सो लेट अस रीड दिस। वन मॉर्निंग आज हल्दी वॉक टू स्कूल, सी मेट ए जीरा। The giraffe wore big glasses and held a book in his hand. He smiled and said, "Good morning, Haldi." Haldi looked up at him. "I am sorry to stare," she said, "but I have never met a giraffe like you." "My name is Smiley," said the giraffe. "Whenever you see me, you will smile." Haldi was surprised and happy too. Then she remembered that she would be late for school. So she said to the giraffe, "I would love to talk to you, but I must rush to school or I will be late." The giraffe said, "Not if you ride on my back. If you climb on my back, I will run so fast that you will feel you are flying to school." "Do you go to school every day?" "Yes," said Haldi. "I go to school on Mondays, Tuesdays, Wednesdays, Thursdays and Fridays. On Saturdays, I play games at school." "What do you do in school?" asked the giraffe. "I learn about the stars, the trees, the birds, and the animals." "That's good," said the giraffe. "I love books too. There are lots of fun. Now jump on my back. I will take you to school." Haldi then jumped on the giraffe's back and found that she could see so many things from the top. And before she knew it, she had reached the school playground. She climbed down. When she turned back to thank the giraffe, she found that he had gone away. "Oh," Haldi thought, "what an adventure I have had. What a wonderful adventure I have had." So giraffe is the name of an animal. Surprised, just like I was surprised by my mom's gift on my birthday. So adventure means exciting, wonderful, very good or extremely good. Playground, an outdoor area where we play games. So these are the difficult words. Achha, where was Haldi going? Haldi kahan ja rahi thi? Haldi was going to her school. अच्छा, व्हाई डिड हल्दी स्टेयर एट द जिराफ? जिराफ को वो क्यों देखती रह गई? द हल्दी स्टेयर एट द जिराफ बिकॉज द जिराफ वॉज वेयरिंग ग्लासेस एंड होल्डिंग ए बुक। सो हाउ डिड सी रीच स्कूल? वो स्कूल कैसे पहुंची? सी रीच स्कूल बाय राइडिंग ऑन जिराफ्स बैक। वो जिराफ की पीठ के पीछे बैठ के स्कूल गई। लेट अस टॉक। इस टॉक वाला एक्टिविटी एग्जाम के लिए इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, उसको हम बाद में रिविजन करेंगे। सो रिमेंबर द स्पेलिंग ऑफ दीज वर्ड्स। जो भी वर्ड्स हमको यहाँ पर दिया गए हैं उसका स्पेलिंग हम लोग क्या करेंगे, याद करेंगे। जैसे कि पैडल, सैडल, क्रैडल, दीज आर द राइमिंग वर्ड्स। अगर तुमको पूछे जा रहे हैं राइमिंग वर्ड्स तो उसको जवाब भी आप सही तरीके से देना, इसके लिए तैयार रहें। डाउन, क्लाउन, ये भी हमारा राइमिंग वर्ड है। साउंड, राउंड, ये दोनों का राइमिंग वर्ड है। स्कूल, पूल, रूल, कूल, टूल, ऑल दीज आर राइमिंग वर्ड्स। सो एंड द नेक्स्ट एक्टिविटी देर इज ए पोएम, द पैडलिंग पूल, डाउन बाय द रिवर, ऑन द वे टू स्कूल, वी हैव टू पास बाय द पैडलिंग पूल, द ग्रास इज ग्रीन एंड द वाटर कूल, एंड वी स्टे टू प्ले बाय द पैडलिंग पूल, डाउन बाय द रिवर, ऑन द वे टू स्कूल। सो दिस इज ए वेरी इंटरेस्टिंग पोएम। वी हैव ऑलरेडी रिसाइटेड दिस पोएम इन आवर प्रीवियस क्लासेस। यू कैन वॉच दैट वीडियोज, वो वीडियोज आप लोग देख सकते हैं। सो फिल इन द ब्लैंक्स विद द वर्ड्स गिवन इन द ब्रैकेट्स। इसको क्या करेंगे ना, वो जो वर्ड्स को लेके हम क्या जो ब्रैकेट में दिए गए हैं उसी वर्ड्स को लेके हम क्या करेंगे, जो ब्लैंक स्पेस है उसको फिल करेंगे। जैसे कि बोर्ड्स क्या होगा, सेल, चिल्ड्रेन प्ले, बर्ड्स सिंग, डॉग्स बार्क, बेल्स रिंग। सो राइट द नेम ऑफ द डेज ऑफ द वीक। यू कैन बिगिन विथ संडे।
So you can write the name of the days of the week, just like Sunday. Remember one thing, spelling should be correct. यहाँ पर हम spelling को ध्यान देंगे, spelling correct है कि नहीं है, और मैं इसे आपको question भी पूछूंगा और आप लोग सही सही जवाब देना और spelling के साथ सही spelling होनी चाहिए. Okay? So बाकी का काम आप लोग करेंगे. जैसे कि Haldi wrote her name at the school in this way. Write her name correctly. Now write her name. She made one mistake. What was it? Haldi. Haldi में वो क्या की? ना H को capital नहीं की. Okay? Now write your name correctly. आप अपना नाम जब लिखेंगे पहला letter capital करेंगे. Haldi wrote, I made a giraffe. She made two mistakes. What are they? Write Haldi sentence correctly. अच्छा उसमें ये क्या कहा क्या ये क्या की ना इसमें वो दो गलतियाँ की हैं. इसमें वो दोनों गलतियाँ की हैं. पहला गलती क्या है ना, जैसे कि हमको पता था पहला गलती क्या है ना, ये स्मॉल लेटर है. ओके सो आई मेट ए जीराफ. जीराफ में जी भी स्मॉल किया हुआ है, इसको जी को भी हम क्या करेंगे कैपिटल करेंगे. सो आई मेट ए जीराफ द करेक्ट सेंटेंस. ओके लेट अस गेट रेडी फॉर द स्कूल. आई हैव ए बाथ. ये सब एक्टिविटी आप लोग देख लेंगे अपने अपने बुक से. फिल इन द ब्लैंक्स विथ बिफोर और आफ्टर. कहाँ पर बिफोर लगेगा और कहाँ पर आफ्टर लगेगा ये आपको करना है. जैसे कि बिफोर ईटिंग फूड आई वॉश माई हैंड्स. ओके बिफोर रीचिंग स्कूल आई सीट इन क्लास. नो इट्स वेरी अनफेमिलियर. सो आफ्टर रीचिंग स्कूल आई सीट इन क्लास. सो After eating food, I wash my mouth. After reaching home, I do my homework. So, पहले सेंटेंस में हम क्या करेंगे बिफोर यूज करेंगे, देन ऑल इन थ्री सेंटेंसेस में हम आफ्टर यूज करेंगे. सो बेल्स इज ऑल्सो ए फनी पोएम. देन वी हैव फन टाइम. सो यू हैव टू रिसाइट द पोएम वेरी केयरफुली और वेरी फनी इन ए वेरी फनी वे. डिंग डोंग All the bells are ringing. Ding dong, it's a holiday. Ding dong, all the bells are singing. Ding dong, let us go out and play. So, आज आप लोगों को क्या करना है? जो दूसरा चैप्टर है उसको रिवाइज करना है. So, thank you and have a nice day.